أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تو آج ہمارے سیشن جو ہے ہمارا جو کورس ہے وینٹیلیشن فار انوائرمنٹل کنٹرول پولٹری ہاؤسز لائف اسٹاک اس کا آغاز ہے یہ سیشن ہمارا جو ہے یہ آج ہمارا جو ہے یہ فورتھ سیشن ہے اور اس میں ڈیفینیٹلی آپ کو بتایا تھا کہ اس میں ہمارے کوئز بھی ہیں اور نیکسٹ جو ہے سیشن جو ہے اس میں نیکسٹ سیشن میں آپ کے ایگزام ہوں گے اور یہ بھی بتایا تھا کہ ہمارے جو کوئز ہوں گے وہ کوئز کا یہ ہوگا کہ آپ نے مجھے واٹس ایپ پہ آنسر کرنا ہے میں کوئسچن آپ کو ریز کروں گا آپ نے اس کا مجھے واٹس ایپ پہ اپنا آنسر کرنا ہے تو کیونکہ یہ جو کوئز ہوگا اور یہ جو ہمارا ایگزام ہوگا اس بیس پہ آپ کو جو ہے پھر پارٹیسپیشن سرٹیفکیٹ جو ہے آپ کو اس کا ملے گا انشاءاللہ تو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں سب سے پہلے میں لیتا ہوں جنید احسن ڈاکٹر جنید ہیں انٹرنشپ پہ ہیں انٹرنشپ پہ ہیں تو جی ڈاکٹر جنید السلام علیکم جی وعلیکم السلام سر جی ڈاکٹر جنید آپ نے ہمارے فورتھ سیشن اٹینڈ کیے ہیں تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کیا لرن کیا ہے اور آپ یہ بتائیں کہ آپ نے ڈیفینیٹلی آپ نے کچھ چیزیں ایسی نئی سیکھی ہیں اس میں تو آپ مجھے بتائیں گے پلیز جی سر سر بیسیکلی ہم جو ہیں وہ اسٹڈی لائف سے ڈائریکٹ پریکٹیکل لائف میں گئے ہیں تو یہ جو آپ نے ٹیچنگ کی ہے یہ ہم ساری چیزیں بیسیکلی نئی تھیں سب کچھ نیا ہم نے وہ گین کیا ہے تو ہم نے پریکٹیکل لائف کے حوالے سے بہت ہی کارآمد چیزیں سیکھی ہیں آپ سے جیسے کہ وینٹیلیشن کا پروٹوکول ہے جو ہے کس طرح اس کا فنکشن ہوتا ہے پھر فینس وغیرہ جو ہوتے ہیں کس طرح ان کی ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں پھر اس طرح ٹپس جب آج کل کا موسم ہے بہت زیادہ نمی ہو جاتی ہے تو اس کو کس طرح کنٹرول کرتے ہیں ڈیفلیکٹر لگا کے کرتے ہیں اس کو پھر اسی طرح جو اسموک ٹیسٹ ہے اس کا کیوں کرتے ہیں وہ سیکھا ہم نے پھر اسی طرح جو آپ نے سینسر لگانے ہیں اس کی ہائٹ آپ نے کہا تھا کہ اس کو اونچی کریں وہی بڑی اچھی ٹپ تھی اس کا بھی بہت اچھا رزلٹ آیا ہے پھر اس طرح سر تقریباً ہر چیز ہی ہمارے لیے نئی تھی اور وہ پریکٹیکل لائف میں بہت ہی کارآمد تھی جی جنید آپ پہلے اپنا بتائیں کہ آپ نے اسٹڈی کہاں سے کی ہے اور کیسے آپ آئے ہیں اس فیلڈ میں اور آپ کی کیا ڈسٹنکشنز ہیں آپ یہ پہلے بتائیں مجھے جی سر میری اسٹڈی جو ہے وہ ڈی وی ایم ہے یونیورسٹی آف پونچھ راولا کوٹ آزاد کشمیر سے تو ریسنٹلی فائنل جو سیمسٹر ہے وہ انٹرنشپ پہ ہیں ہم اسلام آباد فیڈس کے کمپنی کے فارم ہیں اٹک میں تو وہاں پہ جو ہے وہ انٹرنشپ جا رہی ہے تو آگے پریکٹیکل لائف اسٹارٹ ہو چکی ہے تو پریکٹیکل میں ہم جو ہے وہ جانے والے ہیں تو اسی میں آپ سے کافی کچھ لرن کیا ہے جو پریکٹیکل کے حوالے سے جو باتیں تھیں تو انشاءاللہ آگے فیلڈ میں جو ہے وہ جانا ہے تو اس کے لیے ہمیں کافی نالج ہم نے گین کیا آپ سے بعد میں ہمارے لیے کافی زیادہ آسانی ہوگی تو آگے جو ہے وہ امید ہے کہ ہم جو ہے ہمارے لیے بہت زیادہ وہ ایزی ہوگا کام اور یہ بتائیں کہ وینٹیلیشن کے بارے میں جو آپ کو میں نے بورڈز آف دا وینٹیلیشن جو ہے اس کے بارے میں آپ نے کیا سمجھا ہے وہ جی سر جو موڈز آپ نے بتائے تھے وہ موڈز کے جو پروٹوکول تھے سیزن کے لحاظ سے آپ نے بتائے تھے کہ منیمم جو ہے وہ آپ نے کب کرنی ہے پھر ٹنل آپ نے کب کرنی ہے پھر ٹرانزیشنل بتائی تھی آپ نے تو وہ منیمم ایک منیمم ہوتی ہے منیمم وینٹیلیشن جو ہے وہ آپ نے ونٹر میں جو کرنی ہوتی ہے ٹائمر بیسڈ جو آپ نے کہا تھا وہ ٹائمر بیسڈ ہوتی ہے امپورٹنٹ جو ایک آپ نے بات بتائی تھی کہ وہ ٹائمنگ کے بیس پہ چلتی ہے اسی طرح پھر آپ نے ٹنل بتائی تھی کہ وہ جو سمر میں کرتے ہیں کولنگ پیڈ کے ذریعے ہم کرتے ہیں جو ٹمپریچر بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے اس کو کم کرتے ہیں اس کے ذریعے اس کے اندر پھر ایک چیلنگ فیکٹر جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے اس کا ہم نے مینجمنٹ آپ نے بتائی تھی وہ کس طرح مینج کرنا آپ نے اس کے لیے آپ نے جو ہے وہ کرٹنز لگانے ہیں گراؤنڈ پہ تاکہ چیز کو ڈائریکٹ ہوا نہ لگے پھر آپ نے چیل فیکٹر کے بارے میں بتایا تھا کہ 1 میٹر پر سیکنڈ کی اگر اسپیڈ ہو تو جو چکس جو ہے وہ فیل کرتے ہیں 8 ڈگری جو ہے وہ
टेम्परेचर जो है वो लेस फील करते हैं देन ओरिजिनल टेम्परेचर से. इस तरह जो फुली ग्रोन बर्ड्स होते हैं वो 1 मीटर पर सेकंड की स्पीड पे 3 डिग्री जो है वो लेस टेम्परेचर फील करते हैं. ये चिल फैक्टर जो है वो जब कूलिंग पे रन होते हैं तो फिर ये बर्ड्स जो है वो कूलिंग फील करता है, उस चिलिंग जो है वो महसूस करता है. फिर इसी तरह ट्रांजिशनल वेंटिलेशन के बारे में आपने बताया था कि जब देर इज फ्लक्चुएशन ऑफ टेम्परेचर व्हेन देर इज मिनिमम वेरिएशन बिटवीन आउटसाइड टेम्परेचर एंड इनसाइड टेम्परेचर, या टेम्परेचर मुतदिल हो, बाहर वाला अंदर वाला सेम हो, तो उस वक्त हम इस्तेमाल करते हैं, हम वेंट का भी इस्तेमाल करते हैं कभी कभी इसमें, कभी कभी हम कूलिंग पैड्स का भी इस्तेमाल करते हैं. सर आपने ये बातें बताई थी. वेरी गुड, आई रियली अप्रिशिएटेड यार. मुझे खुशी हुई है कि आपने लर्न किया है. मैं ये चाहता हूँ कि आप लर्न करें फिर उसको प्रेजेंटेशन भी करें ना. मैं ये भी चाह रहा हूँ कि आप प्रेजेंटर भी बने और प्रेजेंटिंग जो आप ड्राइव करें, डिजाइन करें, उसको ड्राइव करें. अच्छा ये आपके, आप मुझे बता रहे थे सेंसर्स के बारे में, मैंने आपको क्या बताया था कि प्लेसमेंट ऑफ सेंसर जो है कितने मीटर हाइट पर रखने हैं और क्या बताया था, वो जरा काइंडली बता दें सबको. जी सर, सर ये आपने तकरीबन स्टार्ट में ये बताया था कि कुछ शेड में था वो कुछ रखते हैं शेड वाले 1 फुट की हाइट पे रखते हैं सेंसर, कुछ रखते हैं 1.5 फुट की. तो इस तरह आपने वो 1 मीटर पे आपने करवाया था तो उसके रिजल्ट जो है वो एक्यूरेट और टू द पॉइंट आए थे. तो ये हमने आपसे आपने ये सीखी थी आपने बात. जी 1 मीटर पे. और सर ये बताया था कि आप जो है शेड को 2 हिस्सों में डिवाइड करें और फिर उनके सेंटर में आप जो है टेम्परेचर सेंसर लगाएं और फिर सेंटर ऑफ द हाउस में आप एक टेम्परेचर सेंसर लगाएं और साथ एक नमी का सेंसर, ह्यूमिडिटी सेंसर जो है वो आप इंस्टॉल करें. और फिर ये भी था कि आउटसाइड टेम्परेचर सेंसर भी आप लगाएं और ह्यूमिडिटी सेंसर भी आउटसाइड लगाएं. आपको आउटसाइड का भी ह्यूमिडिटी सेंसर पता होना चाहिए. अगर आपके पास कंट्रोलर है, अगर फुली कोई क्लाइमेट कंट्रोलर है, अगर नहीं है तो फिर आप जो है मैनुअली ये चीजें अपने पास ये रिटर्न होनी चाहिए कि आपने एक हाउस को किस तरह मैनेज करना है. मैनेजमेंट ऑफ द हाउस बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है. फिगर्स आपके पास होते हैं, पैरामीटर्स आपके पास होते हैं. आपको ये चीज जो मैंने बताई है कि मिनिमम वेंटिलेशन, ये एक जो नई टर्म जो मैंने दी है, मैंने 2 टर्म दी है पोल्ट्री इंडस्ट्री को. एक तो मैंने ये दिया है कि मिनिमम वेंटिलेशन इज अ टाइमर बेस्ड वेंटिलेशन. ये सबको पता होना चाहिए कि मिनिमम वेंटिलेशन जिस वक्त भी आएगी टाइमर बेस्ड वेंटिलेशन है. ठीक है, साइड बोर्ड जो है वो टाइमर बेस्ड वेंटिलेशन नहीं है, वो थर्मोस्टेटिकली कंट्रोल्ड है, टेम्परेचर बेस्ड कंट्रोल्ड है. लेकिन उसमें यह है कि मिनिमम वेंटिलेशन और साइड मोड वेंटिलेशन में आपके इनलेट जो है वहां से आपकी एयर आएगी. ठीक है, तो जब ट्रांजिशन में आप जाएंगे तो फिर आपकी इनलेट क्लोज हो रही होंगी, आपके टनल अगर कर्टन है या रैक एंड पिनियन लगा हुआ है, टनल डोर्स है, तो वो आपके ओपन हो रहे हैं. तो ये आपको मैंने खास टिप्स बताई थी. और ये भी मैंने आपको बताया था कि जब शेड के जो आउटसाइड टेम्परेचर शेड के टेम्परेचर से बिलो होगा डेफिनेटली आप टाइमर बेस्ड वेंटिलेशन पे चले जाएंगे. जब उसके बराबर होगा या उसके साथ होगा और आपका टेम्परेचर आपका 0.5, 0.1, 2, 3, 4 degree, 5 degree ये डिपेंड करता है आपके चिल फैक्टर पे, आपका बर्ड की एज पे. अगर आपका बर्ड की एज जो है वो day 1 old है तो आपको बताया था चिल फैक्टर उसका 8 degree है. इट मीन्स कि आप 8 degree plus पे टनल पे जाएंगे. ठीक है, लेकिन उससे पहले अगर आप शुरू करते हैं टनल पे, अगर 5 degree plus पे 6 degree पे टनल पे जाते हैं तो फिर आपको बताया था कि आपने प्लास्टिक के, आपने वो जो आपके हैं स्पैंड बने हुए हैं, आपने पैड पे भी नीचे 3.5 फुट प्लास्टिक का लगाना है और आपने जो है आपके शेड के अंदर भी आपने जहां से हवा पैड की तरफ से आ रही है तो वहां पे लगाना है ताकि चिक्स को डायरेक्ट एयर ना लगे. और आपने उस पे टनल पे जाना है, चिल फैक्टर को आपने नजर रखना है. ये आपको बड़ा मैंने इंपॉर्टेंट बताई थी. उससे आपको मैंने बताई थी कि अगर आपका फुल ग्रोन बर्ड है, 40 डेज का बर्ड है, जब आपका आपने उसका आपका फुल ग्रोन बर्ड है आप उसके उसका चिल फैक्टर अगर 3 डिग्री है तो आपने देखना यह है कि आपने 4 डिग्री पे आपने टनल पे शिफ्ट करा देना है. अगर आपके पास, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपके पास मैनुअल कंट्रोलर लगे हुए हैं, ये चीजें मैं आपको सारी सिर्फ इसलिए बता रहा था कि आपके पास सिर्फ ये मैनुअल, अगर मैनुअल कंट्रोलर मैनुअल है सिस्टम आपका, मैक्सिमम हमारे पाकिस्तान में ये प्रॉब्लम है क्योंकि आपके पास जितने भी लोग आते हैं यहाँ पे, जितने भी कंपनीज के लोग आते हैं वो आपको बताते हैं कि ये करने के लिए आपके लें
वो 2 लाख का कम कंट्रोलर है, वो 1 लाख का है, वो 50,000 का है, सिस्टम का आपको बताएंगे। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपके पास जो भी है, आप अपने कम रिसोर्सेज, जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, मैनेजर का काम यही होता है कि अवेलेबल अवेलेबल रिसोर्सेज जो है उसको मैनेज करके एक अच्छी आउटपुट, एक अच्छी अच्छा रिजल्ट देता है। तो आपको यही बताया था कि आप लोग अपने पास ये डेटा रिकॉर्ड रखे, आप उसका मिनिमम मैक्सिमम का डेटा रिकॉर्ड रखे, फिर उसके बाद आप उसका आप देखे, जब आपने आपको बता दिया है कि बिना वेंटिलेशन, टाइम बेस्ड वेंटिलेशन, साइड मोड आपका 3-4 डिग्री, जो सेट टेम्परेचर चल रहा है, आपको रिक्वायर्ड टेम्परेचर है उसके 3-4 डिग्री आप उसको साइड मोड में मैनेज करें। 4 डिग्री पे आपका चाहिए कि आप तरल चला दें। तरल की मैंने आपको बताई थी, खास बात बताई थी आपकी, ये तरल आपकी आपको क्योंकि चिल फैक्टर का जो यूनिट बताया था 30 ग्रेड पर मीटर पर सेकेंड, तो 1 मीटर पर सेकेंड आपकी एयर यानी कि 200 फुट पर मिनट, 197 फुट पर मिनट जो है, 1 मीटर = 197 फुट पर मिनट, तो आपकी जो टनल स्टार्ट होनी चाहिए, क्योंकि टनल स्टार्ट में आपको इफेक्ट वो मिलेगा चिल फैक्टर वाला इफेक्ट, दिस द रीजन बिहाइंड, अब आप समझ गए होंगे मेरी बात। तो आप जो है अगर आपका चिल फैक्टर 3 है तो आप 4 डिग्री तक आप उसको मैनेज करें, साइड मोड आप इनलेट से हवा दें। अगर आपका टेम्परेचर बाहर इंक्रीज हो गया है तो आपका शेड का टेम्परेचर 4 डिग्री से प्लस है तो आप उसको मैनुअली शिफ्ट कर दें, टनल पे शिफ्ट कर दें, इनलेट सारी क्लोज कर दें। ये ना हो कि आपकी टनल भी चल रही हो, आपने इनलेट भी खोली, तो ये आप देखें इनलेट का आपको फिर आपने ट्रांजिशनल है, ट्रांजिशन से जब आप जाएंगे, जब आप लोग जाएंगे ट्रांजिशन से आप टनल पे जाएंगे तो डेफिनेटली आपको आपको ये बताया था कि आप लोग जो हैं आपने अपने फैंस की सेटिंग जो करनी है, थर्मोस्टेट भी कंट्रोल फैन चलने हैं, टनल पे जब आप जाएंगे तो आपको बताया कि 200 फुट पर मिनट 1 मीटर पर सेकंड आपकी स्टार्ट एयर स्पीड होनी चाहिए और मैक्सिमम आपको बताया था 3 मीटर पर सेकंड यानी कि 600 फुट पर मिनट है, 650 तक भी आप चल सकते हैं जहाँ पे हार्ट इंजर्ड है। बाकी जो है हमारे कुछ इलाके ऐसे हैं जो ठंडे इलाके हैं वहां से तो वहां पे आपको 500 फुट पर मिनट में भी रिजल्ट मिल जाता है, 400 प्लस आप कूलिंग एड करके रिजल्ट ले लेते हैं लेकिन फिर आपको नमी का मसला हो जाता है। तो दैट द रीजन भी आए कि जब हार्ट इंजर्ड है तो आपको चाहिए 600-650 फुट पर मिनट। तो आपने ये देखना है कि आपके फैंस पहले सारे चले, आपके आपने अगर आपका हाउस का रिक्वायर्ड टेम्परेचर 22 डिग्री है और आपने आपके पास फैन 10 हैं तो आप सब फैन इस तरह सेट करें कि 28 डिग्री तक आपके फैन सेट हों, 28.5 पे आपकी कूलिंग पैड टेम्परेचर बेस पे हो वो सेट हो, ठीक है जी। ये तो आपको ये हार्ड एनवर्ड का प्रॉब्लम ही होगा, नमी का आपको प्रॉब्लम ही होगा, फिर आपकी एयर स्पीड आपकी आ जाएगी। फिर आपको बताया था कि जब हार्ड एंड ह्यूमिड वेदर है इसमें जब आपके पास नमी मैनेज नहीं हो रही और देखिए द प्राइमरी गोल ऑफ द वेंटिलेशन इज टेम्परेचर, देन जो है ह्यूमिडिटी आ जाती है, उसके बाद जो गैसेज है ये सारा, क्योंकि जब आपने वेंटिलेशन स्टार्ट करनी है तो आपको ये सारी चीजें ऑटोमेटिक कंट्रोल शुरू हो जाती है। तो ये आपको बताया था कि आपने क्या करना है, आपने अपने फैंस जो है वो आपने 28 तक रखने हैं, अगर आपका 22 हाउस का रिक्वायर्ड है 28 पे जाके आपने 28.5 पे आपने पैड चलाने हैं। पैड टू ऑन ऑफ मैनेजमेंट जो है वो आपने अपने हाउस की जो है इनसाइड कंडीशन को देख के आपने पैड मोटर का आपने टाइम रखना है, लेकिन आपने ऑन टाइम वो रखना है कि जहां पे आपके पूरे पैड जो है वो उसमें उसके गीले हो जाए, ठीक है। पैड्स का खास बताया कि पैड की मैनेजमेंट ये है कि उसको आपने लाजमी रोज ड्रेन करना है, उसको सफाई करनी है और उसको प्रेशर आपने नहीं मारना, आपने उसको हल्का प्रेशर मारना है ऊपर से नीचे अपने हाथ से जो प्रेशर बनता है, बाकी किसी मोटर प्रेशर जो है आपने उसको यूज नहीं करना और प्रेशर भी आपने ऊपर से नीचे मारना है। ये इन जो सीजन में जहां पे बहुत ज्यादा आपकी कूलिंग पैड चल रहे होते हैं, ठीक है। फिर आपने आपको ये बताया था कि आपने कूलिंग पैड की जो टैंक्स हैं सबसे आपको बेहतर बताया था कि बेहतर ये है कि आप डायरेक्ट बोर से आप पानी लगाएं, तो देन आपका जो है 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जो लोग मोटर टैंक्स यूज कर रहे हैं तो उनको चाहिए कि वो टैंक्स में आपको बताया था कि टैंक्स की सफाई का हाथ रखा रखें, जब आपको ये मसला नहीं हो रहा तो फिर आप उसमें 5 किलो नमक डालें, उसमें कुछ शर्फूस के 3-4 साशे डाल दें। फिर उसमें बताया था आपको कि आप उसकी कूलिंग इफेक्ट के लिए आप जो है आपको एक हमने बताया था मटेरियल बताया था और वो कूलिंग इफेक्ट के लिए वो आपको कहा था 1/2 kg जो है वो आप डालें, उसमें रॉ मटेरियल मिलता है उसमें, और इस तरह आपको चीजें बताई थी और वो ये भी बताया था कि आप उसका स्प्रे भी कर सकते हैं अपने बर्ड्स पे।
और ये सारी चीजें आपने आपको बताई थी, तो थैंक यू वेरी मच डॉक्टर जुनेद। और डॉक्टर जुनेद आप हमें ये बताएं कि आप अभी ब्रदर पे हैं, ब्रिटेन पे हैं या किस यूनिट पे हैं, कौन से आप स्टार्ट आपका हुआ है अभी? जी सर, मेरी इंटर्नशिप को स्टार्ट हुआ तकरीबन 20 डेज हो गए हैं और ब्रैडलर जो है ये है। राइट राइट, तो आज हम आपको जो है एक बैच कर्व जो है उसकी मैं प्रेजेंटेशन दूंगा। ये लेटेस्ट जो है फाइंडिंग रही है, लेटेस्ट जो है हमें चार्ट रिसीव हुए हैं फॉरेन कंपनी से, जो लेटेस्ट आफ्टर रिसर्च जो है उन्होंने डेवलप किए हैं, उसमें आपके टेम्परेचर पैरामीटर्स, ह्यूमिडिटी पैरामीटर्स जो है, आपकी एयर स्पीड, ये सारी चीजें अब चेंज हो गई है, 360 डिग्री टर्न किया है वेंटिलेशन में, ठीक है। द पैरामीटर्स ऑफ द वेंटिलेशन हैज बीन चेंज्ड 360 डिग्री, तो वो आपको मैं अभी बताऊंगा प्रेजेंटेशन में। थैंक यू वेरी मच जुनेद, मैं उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह ताला के आप तरक्की करें और आप लोग जो है एक वेल फॉर द वेल बीइंग ऑफ द बर्ड जो है, और देखिए वेंटिलेशन मैटर्स करती है बर्ड्स पे भी, फॉर द वेल बीइंग ऑफ योर बर्ड एंड वेल बीइंग ऑफ योर वर्कर, तो ये दोनों के लिए सिमल्टेनियस काम करती है। ये वेल बीइंग है जो लोग काम कर रहे हैं, उनके लिए भी अगर आपकी अच्छी वेंटिलेशन होगी तो उनके लिए भी और आपके बर्ड्स की भी अच्छी FPR, अच्छी प्रोग्रेस और अच्छी प्रोडक्शन और प्रॉफिटेबिलिटी। तो देखिए प्रॉफिटेबिलिटी जो है, प्रॉफिट जो है, वो इसलिए तभी आपको गेन करेंगे जब ये सारे पैरामीटर स्टेप बाय स्टेप इनको फॉलो करेंगे। तो सो ग्रेट, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।